नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। मेरे आयुर्वेदिक इलाज 100% सटीक इलाज, घरेलू इलाज आयुर्वेदिक से देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है ये वीडियो है जुखाम और खांसी के लिए। जैसे कि जिनको बार बार जुखाम और खांसी हर महीने आ जाती है और जल्दी से जाती नहीं है, और ये उपाय आपका घर का ही उपाय है। कहीं से भी आपको दवाई लेने की, मेडिसिन या सिर्फ आपको मेडिकल से लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ना ही आपको किसी डॉक्टर को दिखाना है, और आप घर पर ही स्वस्थ हो जाएंगे। आपको इसमें लेना है टमाटर का छिलका उतारें और टमाटर सूप बनाएं। इसमें आप डालें 3 लौंग। अगर आपको 1 गिलास सूप बनाना है तो उसमें आपको डालना है, तीसरी चीज है 20 ग्राम अदरक। इसको कूट कर आप उसमें डालिए और टमाटर सूप बनाइए। और ये आपको सुबह दोपहर शाम गरम गरम पीना है। आपकी जुखाम और खांसी 1 हफ्ते में दूर चली जाएगी। आपके पास कभी भी जुखाम और खांसी नजदीक नहीं आएगी। और दूसरा मैं इसमें आपको उपाय बताऊंगा जिनको जुखाम और खांसी बार बार आ जाता है। ये उपाय है आपका टमाटर का ही उपाय है। आपको इसमें सूप बनाना है और इसमें आपको डालना है मात्र केवल अदरक, लौंग नहीं डालनी। इसको आप 1 बार पीजिए, दिन में केवल मात्र 1 बार। और रात्रि में जैसे आप सोने के लिए जा रहे हैं तब आप इसको पिए तो ज्यादा अच्छा है। गरम गरम पिए। कभी भी आपके पास जुखाम और खांसी नहीं आएगी, अगर आएगी तो एकदम चली जाएगी। ये उनके लिए उपाय है जिनके पास जुखाम और खांसी आ जाती है और फिर वो जल्दी से ठीक नहीं हो पाते, स्वस्थ नहीं हो पाते। उनके लिए ये उपाय है। जुखाम अगर हुआ है तो 2-3 दिन में चला जाएगा, अगर खांसी हुई है तो 2-3 दिन में चली जाएगी। लेकिन ये जो दूसरा उपाय बता रहा हूं ये आपको 1 बार टमाटर का सूप अदरक डाल के गरम गरम जब आप रात्रि में सोने के लिए जाए तब जरूर पिए, क्योंकि ये खांसी और जुखाम के लिए बिल्कुल सटीक उपाय है और आप इसमें बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। और इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करता हूं। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, मैं आपको जवाब दूंगा। देखिए मेरे आयुर्वेदिक इलाज, घरेलू उपाय, सटीक इलाज 100%